प्रकृति के लिए एक गीत। आओ सब पेड़ लगाए, मिलके दुनिया को बचाए। हर जगह तापमान बढ़ रहा है, गर्मी का पारा भी ऊपर चढ़ रहा है। अब तक पेड़ बहुत है काटे, अपने लिए सिर्फ दुख है छांटे। सब में सिर्फ दुख है बांटे, काटे पेड़ बहुत है काटे। पेड़ की ना दुश्मनी किसी से, फिर इंसान आखिर क्यों उसके करता है हिस्से। सबको अगर छांव चाहिए तो आओ मिलकर पेड़ लगाइए। अगर ऐसा ही चलता जाएगा तो वो एक दिन जरूर आएगा, और बहुत जल्द ही आएगा, कि स्वर्ग से सुंदर इस धरती माँ पर कोई भी इंसान न बच पाएगा। इंसानों का नामो निशान मिट जाएगा। अगर जीना है अपने और अपनों के लिए तो आओ मिलके पेड़ लगाए, मिलके दुनिया को बचाए। आओ सब पेड़ लगाए, मिलके दुनिया को बचाए। पेड़ सा ना कोई ज्ञानी है और ना ही कोई दानी है, सबको एक सी छांव है देता, बदले में ना कुछ भी मांगे है। अरे गर्मी से राहत दिलाएगा वो पेड़ ही है जो हमें बचाएगा। लाट साहब है एसी लाते, अरे लाट साहब है एसी लाते और प्रकृति में प्रदूषण फैलाते। पर जब हो जाती बिजली गुल, मीटर हो जाता इनका डुल। अरे जब हो जाती बिजली गुल, मीटर हो जाता उनका डुल। एक गुज्जू अंग्रेजी गीत। गुज्जू જેટી સેજ કડવા હોય લીમડા પણ શીતળ એની છાય, કડવા હોય લીમડા પણ શીતળ એની છાય। ને બાવળ વાવ્યો બારણે તો કેરી કેમ ખવાય ભાઈ, કેરી કેમ ખવાય। ને બાવળ વાવ્યો બારણે તો કેરી કેમ ખવાય ભાઈ, કેરી કેમ ખવાય। જ્યાં જુઓ ત્યાં લોકો છાંયડો શોધતા, છાંયડા માટે લોકો આમ તેમ દોડતા। જ્યાં જુઓ ત્યાં લોકો છાંયડો શોધતા, છાંયડા માટે લોકો આમ તેમ દોડતા। ઝાડ કાપે લોકો ઝાડ કાપે, રાત દી લોકો ઝાડ કાપે। અરે ઝાડ કાપે લોકો ઝાડ કાપે, રાત દી લોકો ઝાડ કાપે। લોકો હાંફે પછી લોકો હાંફે, અરે છાંયડા વિના પછી લોકો હાંફે। અજાણ છે જે ઝાડ કાપે એ ક્યાં જાણે એ તો પોતાની જડ કાપે। અજાણ છે જે ઝાડ કાપે એ ક્યાં જાણે એ તો પોતાની જડ કાપે। गुजराती रैप गीत, गुजराती पश्चिमी गीत। बाप रे बाप आ ताप रे ताप, बाप रे बाप आ ताप रे ताप, क्यारे थशे हाथ आ ताप रे ताप। आ गरमी सौने सतावे ए तो सौने जीवता सळगावे। झाड़ कोईने दीठुं ना भावे, पण एना छांयडा विना कोईने ना चाले। माणस पहला पाप करे छे ने પછી પશ્ચાતાપ કરે છે। માણસ પહેલા પાપ કરે છે ને પછી એનો પશ્ચાતાપ કરે છે। રાંડ્યા પછીનું ડાપણ નકામું, અરે રાંડ્યા પછીનું ડાપણ નકામું ને કુદરત ક્યાં કોઈને માફ કરે છે। એ અહીંયા સૌનો ન્યાય કરે છે, જે જેવું કરે છે તેવું જ ભરે છે, જેવું કરે છે તેવું જ ભરે છે। हिंदी पाश्चात्य गीत। उफ ये गर्मी हाय ये गर्मी, उफ ये गर्मी हाय ये गर्मी, कब तक सताएगी ये गर्मी। उफ ये गर्मी हाय ये गर्मी, कब आएगी इसके तेवर में नरमी। कौन जिम्मेदार है इसका, कौन हिस्सेदार है इसका। है सबको अच्छा पाना है, किसी को पेड़ नहीं लगाना है। काटे इतने पेड़ है काटे, बोए नहीं है जितने काटे। पानी नहीं बचाना है, जंगल के है दुश्मन सारे। एक पेड़ नहीं उगाना है, 8 अरब है लोग दुनिया के। चलो सिर्फ उतने ही हर साल पेड़ लगाए, फिर देखते हैं ये गर्मी हमें कैसे सताए, ये गर्मी हमें कैसे जलाए, ये गर्मी हमें कैसे झुलझाए। उफ ये गर्मी हाय ये गर्मी, कब तक सताएगी ये गर्मी। उफ ये गर्मी हाय ये गर्मी, कब आएगी इसके तेवर में नरमी। आज सबको अपने घर में चाहिए एसी, जिसकी वजह से हालत हो गई है ऐसी की तैसी। उफ ये गर्मी हाय ये गर्मी, कब तक सताएगी ये गर्मी। उफ ये गर्मी हाय ये गर्मी, कब आएगी इसके तेवर में नरमी।